केदारनाथ यात्रा 2025 में फिर कहर बरपाती बारिश, नंदप्रयाग में कीचड़ बना जाल, कारें धंसी, श्रद्धालु बेहाल। बद्रीनाथ हाईवे पर एक कार ऐसी फंसी कि निकालने बुलाना पड़ा बुलडोजर। सड़कों पर गड्ढे या कहिए मुसीबतों के गड्ढे। बारिश ने यात्रा को रोक दिया। नज़ारे देखिए और सोचिए, क्या आप ऐसे हालात में यात्रा करेंगे?